तो राम राम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। तो दोस्तों देख रहे होंगे इस समय पहाड़ का मौसम कुछ इस तरह से। तो दोस्तों देख रहे होंगे ऐसा लग रहा है कि जैसे मौसम में चेंजेस हो सकती है, हल्की हल्की गर्जनाएँ हो रही है बादलों की। तो दोस्तों बैठे बैठे एक ख्याल मन में आया कि एक पिता को अपनी मौत की फ़िक्र और चिंता नहीं होती है। फ़िक्र होती है तो किस बात की, कि मेरे जाने के बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। मगर यही बात आजकल के बच्चे नहीं समझते हैं। एक बाप उम्र भर पुराने कपड़ों में दिन गुजारता है, ये भी पता नहीं चलता कि मेरा क्या पहन रखा है, जूता फट रखा है, मगर अपने बच्चे को सारी चीज़ें नहीं दिलाता है। ये पढ़े लिखे, दुनिया में अच्छा दिखे, मगर कई बच्चे आज की डेट में उस चीज़ का फ़ायदा ना उठा करके गैर फ़ायदा उठा देते हैं, अय्याशी करना शुरू कर देते हैं। तो ऐसा दोस्तों कभी भी ना करें। जिनके ऊपर भी माँ बापों का साया है और वो पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, तो उस समय को अच्छा व्यतीत करें, ना कि यारी दोस्तों में समय बर्बाद करते हैं। बाकी सभी लोग समझदार हैं।